हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। आई होप सब ठीक होंगे। माय नेम इज़ शुभम एंड आज हम अपना आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं, जो कि होने वाला है एस जी कैम के ऊपर। तो अगर आपके पास भी ये कैमरा है और अगर आपने इसका माइक, ओरिजिनल माइक जो आता है इसका एस जी कैम का, अगर आपने वो ख़रीद लिया है तो ये वीडियो आपके लिए है। क्योंकि मुझे पता है आप सब बहुत परेशान होंगे इसको लेने के बाद। जो इसकी नॉइज़ आती है, मतलब बहुत ज़्यादा जो इसमें नॉइज़ आती है, उससे आपने भी बहुत चीज़ें ट्राई करी होगी। हाँ, कॉटन लपेट के पता नहीं क्या क्या करे होंगे शायद आपने भी, तो सब बेकार है। मैंने भी बहुत कोशिश करी थी, सब बेकार है। अगर आपके पास भी ये है और आप भी इससे परेशान हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। तो शुरू करते हैं। अगर आपने ये नहीं लिया अब तक तो प्लीज़ बिल्कुल मत लेना, कुछ और जुगाड़ देखो, इससे सस्ता ही पड़ेगा। ये मैंने 1600 रुपये का मंगवाया था और ये एकदम वेस्ट है। कोई और जुगाड़ देखो। और अगर आप ले चुके हो तो फिर आपको और ज़्यादा बेमतलब में पैसा लगाने की ज़रूरत नहीं है, आपका इसी में जुगाड़ हो जाएगा। तो आप क्या करें, वैसे इसका और भी जुगाड़ आ रहा है। मतलब मैंने देखा यूट्यूब पे, तो एक यूट्यूबर है, वो एक अडेप्टर बना के बेच रहे हैं। मेरे को नहीं पता, मैंने उनसे बात भी नहीं करी, मुझे नहीं पता वो कितने का है या कैसे है, बट काफ़ी लोग उसको ख़रीद रहे हैं और वो हाँ अच्छा सॉल्यूशन है। अगर आप वो लेना चाहते हो तो आप ले सकते हैं, बट अगर आप उसको लेना नहीं चाहते, आप और पैसा नहीं खर्चना चाहते, तो हाँ आप ये खुद भी कर सकते हैं। इसके लिए आपको कोई इंजीनियरिंग की ज़रूरत नहीं है, बहुत नॉर्मल सी चीज़ है। तो मैंने इसका क्या किया, सबसे पहले मैंने इसकी वायर काट दी, जो इसके आगे की पिन होती है वो मैंने काट दी। और उसको काटने के बाद इसको फेंक दो। तो उसको काटने के बाद एक था मेरे पास ये माइक, ये मैंने 180 रुपीज़ का लिया था सरोजनी नगर मार्केट से। तो इसके आगे मैंने इसको लगा दिया। ये वाला माइक मैंने कट नहीं करा, बट उसके आगे मैंने ये पिन लगा दी है। देखिए, जब हम इसको ऑन करेंगे, जब हम इसे अपने कैमरे के साथ लगाएंगे तो बिज़ी लिखा आएगा, जिससे कि पता चलता है कि माइक लग चुका है। तो इसको हमने बनाया कैसे है वो दिखाते हैं। जो इस वाले माइक की पिन है वो कुछ ऐसी है, ठीक है। और जो ये जो काटा था मैंने माइक, जो ओरिजिनल माइक है, उसकी पिन के अंदर ये वायर्स होती हैं। एक ये है गोल्डन कलर की और एक ये है रेड कलर की। तो हमको क्या करना है, जो पिन देख रहे हैं आप, इसके अंदर आपको ये पिन लगानी है। जो रेड वाली है वो हमारी माइक की पिन है और जो हमारी गोल्डन कलर की है वो हमारी अर्थ की है। तो रेड वाली वायर हमको सबसे नीचे वाले पार्ट में लगानी है, ठीक है। और जो गोल्डन वाली अर्थ की वायर है वो हमको लास्ट से, मतलब नीचे से सेकंड वाले में लगानी है। क्योंकि जो ये ऊपर के दो बचते हैं, सबसे आगे का और जो उससे नीचे वाला होता है, ये होते हैं एक लेफ़्ट ईयर के होते हैं और एक राइट ईयर के। तो आपको उसको कुछ नहीं करना, उसको आपको टच नहीं करना। बस एक रेड वाली आपको लास्ट में लगानी है और उससे ऊपर वाले में आपको गोल्डन वाली लगानी है। और फिर अगर आपके पास वो मशीन है जिससे कि टाँके लगाते हैं तो आप उससे भी कर सकते हो, वरना फिर अभी मैं भी बाद में उसको कराऊंगा, परमानेंट सॉल्यूशन हो जाएगा उससे। बाकी जब तक वो नहीं होता तो आप टेप लगा के भी काम चला सकते हो। मैं भी अभी टेप लगा के काम चला रहा हूँ। तो गैस चलते हैं, अब इसकी साउंड टेस्ट करके आपको डेमो देते हैं। मिलते हैं मोटो ब्लॉगिंग में। तो भाई हम निकल चुके हैं रोड पे और कैमरा भी ऑन कर लिया है। तो देखते हैं अब कैसी आती है हमारी साउंड। मैंने भी वैसे अब तक चेक नहीं किया मोटो ब्लॉगिंग में, घर में ट्रायल लिया था बस, तो वहाँ तो अच्छा था, बट अब रोड पे भी ट्रायल ले लेते हैं कैसी साउंड आ रही है। थोड़ा सा रोड खाली मिलता है तो थोड़ा खींच के भी देखेंगे। तो भाई अभी मैंने वाइज़र खोल रखा है, वैसे देखते हैं वाइज़र खोल के भी कैसी आती है साउंड। तो ना अब थोड़ा वाइज़र बंद करके भगाएंगे। तो
वाइज़र बंद हो चुका है मेरा। मे बी यहाँ पे थोड़ा सा रोड मिल जाएगा अपने को इसके लिए। बाद में जाके साउंड देखेंगे कैसी हुई। वाह कितनी सुंदर लग रही है BMW। वाह क्या बात है। तो निकल चुके हम वापस अपने घर की तरफ को। घर जाके देखते हैं साउंड कैसी आई है। अभी तक तो मुझे भी नहीं पता कैसी है साउंड, देखेंगे घर जाके। बाकी हाँ इतना तो मुझे पता है कि साउंड बहुत अच्छी होने वाली है। जो इसका ओरिजिनल माइक है SJ कैम का, उससे तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी होने वाली है। क्योंकि वो तो भाई वो लगाना हो ना किसी को तो भाई लगाना ही मत। बिना माइक के भी इतनी अच्छी साउंड आ जाती है। जो मेरी 10R वाली वीडियो है उसके अंदर जो साउंड देख रहे हो, जब वो बंदा 10R उठाता है तो वो अच्छी खासी साउंड आ रही है उसमें। वो मेरा बिना माइक के है। और जब मैंने माइक लगाया भाई, मैंने कोई पार्ट ही नहीं रखे। मैंने इतनी साउंड के साथ इतना खेला है ना उस वीडियो में, तब जाके थोड़ी ऐसी हुई है साउंड। फिर भी आपको कैसी लगी होगी आपने देखी होगी। पर अगर मैं साउंड से नहीं खेलता, मैं एडिटिंग के टाइम पे मैंने खुद देखी थी, तो भाई बिल्कुल भाई वो सुनने लायक है ही नहीं। बिल्कुल नहीं है सुनने लायक। वो इतनी गंदी साउंड देता है। क्यों इन्होंने SJ कैम ने वो निकाला है यार। तुम 1600 रुपये ले रहे हो तो कुछ तो दो। उसका काम 180 रुपीज़ का माइक कर रहा है। वेरी डिसअपॉइंटेड मैन। मिलते हैं हम घर जाके वापस से और देखते हैं कैसी है साउंड। मैं वापस आ चुका हूँ माइक टेस्ट के लिए। तो आपने भी देखी होगी क्लिप्स मेरी, बहुत सही है। अगर किसी ने भी माइक ले लिया है तो वो इस चीज़ को कर सकता है। बहुत अच्छा जुगाड़ है, उसको कोई भी एक्स्ट्रा पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।